आज मैं आपके साथ वो टिप्स शेयर करने जा रही हूँ जो बहुत ही सरल हैं और सर्दी, जुकाम, खांसी में बहुत ही असरदार हैं। मैंने और मेरे परिवार ने इन टिप्स को आजमाया है और इनसे बहुत ही जल्दी आराम मिला है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, साथ ही वीडियो को सेव भी करें। तो जब भी आपको सर्दी जुकाम की समस्या हो तो आप इन टिप्स को आजमाएं, आपको ज़रूर आराम मिलेगा। नंबर 1, हर्बल काढ़ा। एक एक चुटकी हल्दी, सौंठ, दालचीनी और काली मिर्च ले लें। साथ ही 5 से 7 किशमिश भी ले लें। इन सभी को 1 कप पानी में तब तक उबालें जब तक ये आधा रह जाए। आधा रहने पर इस काढ़े को पिएं और इसमें से किशमिश निकालकर खा लें। तकलीफ ज्यादा होने पर इस काढ़े को आप दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं। इससे गले की खराश, पुरानी से पुरानी खांसी, सर्दी जुकाम सब में 1 से 2 दिन में ही आराम मिलेगा। नंबर 2, अजवाइन और गुड़। रात में 1-1 चुटकी अजवाइन, हल्दी, गुड़ और 5 से 6 बूंद सरसों तेल मिलाकर चबाकर खाएं। इसके ऊपर पानी न पिएं और सो जाएं। सुबह तक निश्चित रूप से सर्दी खांसी में बहुत हद तक आराम मिलेगा। नंबर 3, हर्बल चाय। 1 कप पानी में 1 टुकड़ा अदरक कद्दूकस करके डालें। फिर इसमें 4 से 5 काली मिर्च, 6 से 7 मेथी दाने, 1 लौंग और चुटकी भर सेंधा नमक डालें। जब पानी आधा रह जाए तब इसे छानकर इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर इसे गरम-गरम दिन में 2 बार पिएं। ऐसा करने से आपको सर्दी जुकाम में जल्द ही आराम मिलेगा। नंबर 4, अदरक के पाउडर से गरारे करें। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच सेंधा नमक और आधा चम्मच सौंठ पाउडर डालें। इससे नियमित तौर पर गरारा करने से थ्रोट में सुखावट कम होगी और सूखी खांसी से आराम मिलेगा। नंबर 5, हल्दी वाला दूध। सुनने में बहुत सरल लगता है, पर सर्दी खांसी में हल्दी वाला गर्म दूध कमाल का फायदा करता है। दूध गर्म करके इसमें 1 टीस्पून हल्दी डालें। यदि हल्दी ऑर्गेनिक या जैविक हो तो ये और भी अच्छा है। इसे रात को सोने से पहले गरम-गरम पिएं। हल्दी में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो खांसी को कम करने और गले की खराश में राहत पहुंचाने में बहुत सहायता करते हैं। नंबर 6, शहद और अदरक। 1 टुकड़ा अदरक को कद्दूकस करके इसे निचोड़कर इसका रस निकाल लें। इस रस में शहद मिला लें और दिन में 2 से 3 बार इस मिश्रण का सेवन करें, जिससे गले की खराश कम होगी और खांसी में निश्चित आराम मिलेगा। इसे और असरदार बनाने के लिए डाबर की शीतोपलादीन 1 छोटा चम्मच डालें और पतंजलि का गिलोय का सत्व भी 1 छोटा चम्मच डालें। इससे शरीर की इम्यूनिटी पावर भी बढ़ेगी। नंबर 7, भाप लेना। 1 पतीले में पानी उबालें और इसमें कुछ बूंद यूकेलिप्टस तेल या पेपरमिंट का तेल डालें। 1 तौलिए से अपने सिर को ढक लें और 5 से 10 मिनट तक भाप लें। भाप लेने से फंसी हुई बलगम को कम करने में सहायता मिलेगी और कफ वाली खांसी में भी आराम मिलेगा। सो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा। अगर इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगती है और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट्स भी मुझसे ज़रूर शेयर करें। आई थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। सी यू इन द नेक्स्ट वन। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी।